बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ ग्रेड 9, वेलकम टू योर केमिस्ट्री क्लास। टुडेज़ टॉपिक इज़ रिलेटेड टू सॉल्युबिलिटी एंड इट इज़ मेंशन इन चैप्टर नंबर 6, सॉल्यूशंस ऑन पेज नंबर 104। फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिफाइन द टर्म सॉल्युबिलिटी। डेफिनेशन फर्स्ट, सॉल्युबिलिटी इज़ द नंबर ऑफ ग्राम्स ऑफ सॉल्यूट डिसॉल्व इन 100 ग्राम्स ऑफ सॉल्वेंट टू प्रिपेयर सैचुरेटेड सॉल्यूशन एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। सॉल्युबिलिटी सॉल्यूट की ग्राम्स में वो तादाद है जो 100 ग्राम्स सॉल्वेंट में हल की जाती है ताकि सैचुरेटेड सॉल्यूशन को तैयार किया जा सके किसी भी दिए गए टेम्परेचर पर। सो हम ये भी कह सकते हैं कि किसी पर्टिकुलर या गिवन टेम्परेचर पर सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनाने के लिए सॉल्यूट की ग्राम्स में वो तादाद जो 100 ग्राम सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो सॉल्युबिलिटी कहलाती है। सो व्हाट इज़ अनदर मीनिंग ऑफ दिस वर्ड सॉल्युबिलिटी? द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सैचुरेटेड सॉल्यूशन इज़ रेफर्ड टू एज सॉल्युबिलिटी ऑफ द सॉल्यूट एंड इट इज़ डिसॉल्व इन अ गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट which is actually 100 grams of solvent. So it can also be referred to the concentration of a saturated solution and the solubility of the solute in the given solvent. So this can also be defined in this way. Another heading is factors affecting solubility of solute or factors affecting solubility. So basically there are three factors that affect solubility, starting from one, like dissolves like dissolves like, and like dissolves like is basically the general principle of solubility as well. So it is like dissolves like. The second factor affecting the solubility is solute solvent interaction. Solute solvent interaction, so it is a kind of interaction or relationship between the solute and solvent in order to make solution. And the third type of factor or third factor that affect the solubility is temperature. So this is called effect of temperature on solubility. So in this lesson we are going to first describe the like dissolve like, that is what is like dissolve like principle, or also called the like dissolve like, which is basically a general principle of solubility. According to this first factor or the general principle of solubility, that is like dissolves like, first you have to understand what is the meaning of like dissolves like. Now as we know that there are different substances in nature and their nature depend upon the polarity of the substances or polarity of the solution. Now depending upon the polarity, some substances are polar in nature while other are non-polar in nature. And you have come across the word polar, non-polar and polarity in your chapter number 4, structure of molecules as well. Now depending upon the polarity or polar nature, you can also observe the non-polar nature. Now there are some substances, if you will divide them into the solute and solvent to form a solution, then what is the meaning of this? That some solute which are polar in nature, they can only be soluble in the polar solvent. So what is the first like dissolve like principle? That the polar solute being polar can be dissolved in only polar solvent. So this will become the like dissolves like. What's the meaning of like and like? Like mean polar. So like means like here, meaning of like here, polar solute. And polar solute can be dissolved in like solvent. So here again like is polar. If the word here is non-polar, then it means it is unlike, it is not like the polar. For example, another terminology which is used here, non-polar. If the solute is non-polar, what is the meaning of this? That non-polar solute can only be soluble in non-polar
नॉन पोलर सॉल्वेंट. सो नॉन पोलर लाइक एंड नॉन पोलर सॉल्वेंट अगेन लाइक. सो लाइक डिजॉल्व्स लाइक, यानी एक जैसे जो आपके सब्सटेंसेस हैं, जैसे नॉन पोलर वो नॉन पोलर सॉल्वेंट में हल हो गए, इसी तरह पोलर सॉल्यूट पोलर सॉल्वेंट में हल हो गए. बट इन फैक्ट अगर हम थोड़ा सा इसको चेंज करें, फॉर एग्जांपल लाइक पोलर आपका सॉल्यूट है एंड यू वांट टू डिसॉल्व इन नॉन पोलर सॉल्वेंट, पोलर सॉल्यूट को आप नॉन पोलर सॉल्वेंट में हल करना चाह रहे हैं, सो इट कांट बी पॉसिबल, ये पॉसिबल नहीं होगा. सो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ दिस थिंग, क्या मतलब हुआ कि पोलर इज़ नॉट एग्जैक्टली अलाइक टू द नॉन पोलर, लेकिन पोलर पोलर एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, नॉन पोलर नॉन पोलर से मिलते जुलते हैं. सो देर आर सम जनरल प्रिंसिपल्स हेयर ऑफ सॉल्युबिलिटी इन विच यू विल यूज़ द टर्म लाइक डिसॉल्व्स लाइक. बाय दीज एग्जाम्पल्स यू कैन अंडरस्टैंड द फर्स्ट प्रिंसिपल और फर्स्ट फैक्टर अफेक्टिंग सॉल्युबिलिटी. सो लाइक डिसॉल्व लाइक एंड यू विल राइट द फर्स्ट पॉसिबिलिटी ऑफ दिस starting from the polar substances which are also called polar solutes are soluble or can be dissolved in only polar solvents. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि like dissolve like के principle के according polar अगर solutes हैं तो वो polar solvents में ही हल होंगे. ऐसा नहीं होगा कि अगर non-polar हैं तो वो polar में हल हो जाएं. इसी तरह अगर पोलर सब्सटेंसेस हैं तो वो नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में डिसॉल्व हो जाएं. सो व्हाट आर दीज सब्सटेंसेस सच एज आयनिक सॉलिड्स और आयनिक सॉल्यूट्स आप इनको कह सकते हैं, आयनिक सॉलिड्स एंड पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स, पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स, हमने वर्ड पोलर ही यूज़ किया है ये ख्याल रखिएगा, are soluble in polar solvents such as water. Water is a polar solvent. And further we will write the examples to prove that these two things are soluble, that is ionic solids and the covalent compounds. इन चीज़ों को हमने पानी में हल करने के लिए कुछ एग्जांपल्स से इसको सपोर्ट करना है. फॉर एग्जांपल आयनिक सॉलिड्स हम पहले लिख लें. आयनिक सॉलिड्स में हमारे पास आ रहा है पोटेशियम क्लोराइड, सोडियम कार्बोनेट Na2CO3, पोटेशियम क्लोराइड KCl, Na2CO3 सोडियम कार्बोनेट एंड कॉपर सल्फेट CuSO4. दीज थ्री सब्सटेंसेज आर कॉल्ड द पोलर सब्सटेंसेज एंड दे आर ऑल्सो कॉल्ड आयनिक सॉलिड विच कैन ओनली बी सॉल्युबल इन द पोलर सॉल्वेंट दैट इज वाटर. इन द सिमिलर मैनर देर आर अदर सब्सटेंसेज विच आर कॉल्ड पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स. दे आर द पोलर सब्सटेंसेज आर पोलर कोवेलेंट कंपाउंड एंड दे कैन ऑल्सो बी सॉल्युबल इन वाटर. फॉर एग्जाम्पल दीज कंपाउंड्स आर शुगर एंड अलॉन्ग विद शुगर यू कैन ऑल्सो राइट एल्कोहल. सो शुगर एंड एल्कोहल आर पोलर कोवेलेंट कंपाउंड एंड दे आर ऑल्सो सॉल्युबल इन वाटर विच इज़ अ पोलर सॉल्वेंट. अनदर कंडीशन ऑफ लाइक डिसॉल्व लाइक इज दैट नॉन पोलर सब्सटेंसेस एंड नॉन पोलर सब्सटेंसेस मीन नॉन पोलर सॉल्यूट्स are not soluble in or dissolved in polar solvents. So the condition of like and unlike is कि जैसा मैंने आपको बताया था कि अगर non-polar substances हैं तो वो polar solvent में हल नहीं होंगे, non-polar substances हैं तो उनके लिए non-polar solvent ही होना चाहिए. सो वॉट इज़ दिस पॉसिबिलिटी अबाउट कि नॉन पोलर आपके जो कोवेलेंट कंपाउंड्स हैं स्पेशली, यहाँ हमने बात की थी पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स की, नाउ नॉन पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स आर द एग्जाम्पल ऑफ नॉन पोलर सब्सटेंसेस. सो नॉन पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स आर नॉट सॉल्युबल और डिसॉल्व not dissolved or soluble in
water, that is the polar solvent. An example of such non-polar substances are, now write down the examples, and examples are non-polar covalent compounds such as ether, benzene. You can also write down the formula of benzene, C6H6, and also petrol. So these are non-polar covalent compounds and they are not soluble in water. Agar aap ether, benzene or water ko pani mein hal karne ki koshish karenge to ye pani mein hal nahi honge. So they are insoluble in water. Ye pani mein hal nahi hote. So this is another example of second condition, that non-polar substances are not soluble in polar solvents like water. Now the third condition is that non-polar covalent substances or covalent compounds, non-polar covalent compounds or substances are soluble in. Now you can understand kya main kya likhne ja rahi hu, क्योंकि मैं नॉन पोलर को किस चीज़ में हल करना चाह रही हूँ, नॉन पोलर में. सो इन नॉन पोलर सॉल्वेंट, क्योंकि नॉन पोलर जो सब्सटेंसेस होते हैं वो सिर्फ नॉन पोलर सॉल्वेंट में ही हल हो सकते हैं. सो दे कैन ओनली बी सॉल्युबल इन नॉन पोलर सॉल्वेंट्स, एंड दीज नॉन पोलर सॉल्वेंट्स आर नॉर्मली और मोस्टली ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स. एग्जाम्पल्स heading is examples for this third case, and some of the examples of non-polar covalent substances are grease, which is used as lubricant in different machines, in the similar manner paints, then naphthalene, camphor ball that are also called. And these are non-polar covalent compounds and are basically soluble in which non-polar solvent. Now this time non-polar solvent is not water, this time we are taking here non-polar solvent as ether or carbon tetrachloride. Having formula carbon tetrachloride, CCl4. So ether and carbon tetrachloride are basically non-polar solvent in which non-polar covalent compounds can be dissolved, which are grease, paints and naphthalene. So these are three possible conditions which are related to the general principle of solubility, like dissolves like. Second factor that affects solubility is solute-solvent interaction, यानी solute और solvent के दरमियान का ताल्लुक, जिसके नतीजे में solution बनता है. So to understand the solute-solvent interaction, you must know that this can be explained in terms of creation or formation of attractive forces which are present between the particles of solute and those particles or those forces which are present between the particles of solvent. And to dissolve one substance which is solute into another substance, that is the solvent, three main events which are given here, three main events must occur. Yani solute ko solvent mein dissolve karne ke liye aur is interaction ko, is taluk ko samajhne ke liye, teen events ka hona zaruri hai, otherwise aapka koi bhi solute solvent interaction possible nahi ho sakta. जिसमें सबसे पहला, फर्स्ट वन, द सॉल्यूट पार्टिकल्स मस्ट सेपरेट फ्रॉम ईच अदर, जिसमें ये होगा कि जैसे सॉल्यूट पार्टिकल्स आपके कौन से हैं, सॉल्यूट पार्टिकल आपका हो सकता है सोडियम क्लोराइड, क्लियर. ये आपका क्या है, ये सॉल्यूट है. अब ये सॉल्यूट कितने पार्टिकल से मिलकर बना है, एक इसमें आ जाता है सोडियम और दूसरा पार्टिकल है आपके पास क्लोराइड. तो ये दो पार्टिकल्स हैं सॉल्यूट के अंदर जिनको हम कह रहे हैं सॉल्यूट पार्टिकल्स. सो दे मस्ट सेपरेट फ्रॉम ईच अदर, अगर जब तक ये आपस में एक दूसरे से अलग नहीं होंगे, यानी सोडियम
क्लोराइड दोनों एक दूसरे से अलग अलग नहीं होंगे, सेपरेट अपार्ट नहीं होंगे, तब तक आपका ये इवेंट फर्स्ट इवेंट फॉर द इंटरेक्शन ऑफ सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन के लिए नहीं जा सकता. देन द सेकेंड पॉइंट इज रिलेटेड टू द सॉल्वेंट पार्टिकल्स मस्ट सेपरेट टू प्रोवाइड स्पेस फॉर द सॉल्यूट पार्टिकल. फॉर एग्जाम्पल द सॉल्वेंट पार्टिकल कैन बी द वाटर. फॉर दिस पर्पज आपके पास जो पार्टिकल्स होंगे सॉल्वेंट के, वन ऑफ द पार्टिकल विल बी द हाइड्रोजन आयन एंड अदर कैन बी द हाइड्रोक्साइड आयन. तो ये दो पार्टिकल्स हो गए. इसी तरीके से जैसे सोडियम और क्लोराइड दो पार्टिकल्स हैं हैविंग पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्जेस ऑन इट. इन द सिमिलर मैनर हेयर वाटर इज सॉल्वेंट. पानी क्या है यहाँ पर? सॉल्वेंट है. इसमें भी सॉल्वेंट के भी पार्टिकल्स हैं. कौन कौन से? हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड. आप इस तरह से भी लिख सकते हैं कि हाइड्रोजन और ऑक्साइड आयन. इट डिपेंडिंग अपॉन कि आपने किस तरीके से इसको सेपरेट आउट करना है. सो सॉल्वेंट पार्टिकल मस्ट सेपरेट टू प्रोवाइड. इसमें भी आपके जो सॉल्वेंट पार्टिकल्स हैं ये भी आपस में एक दूसरे से सेपरेट होंगे. और किस लिए सेपरेट होंगे? टू प्रोवाइड स्पेस फॉर द सॉल्यूट पार्टिकल, ताकि जो भी आपका सॉल्यूट पार्टिकल्स अलहदा हुए हैं सेपरेट हुए हैं वो इन पार्ट यानी सॉल्वेंट के पार्टिकल्स के घेरे में आ जाएँ या एक तरीके से इनको स्पेस मिल जाए जिससे सॉल्यूट सॉल्वेंट इंट्रैक्शन मजबूत से मजबूत होता चला जाए. एंड देन थर्ड इवेंट दैट मस्ट अकर इज सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट पार्टिकल मस्ट अट्रैक्ट एंड मिक्स अप. और इसमें अब आपके पास जो थर्ड कंडीशन आती है उसमें क्या होता है कि एक कॉम्बिनेशन बनता है, एक मिक्सचर बनता है, एक मिक्सिंग अप होती है जिसके नतीजे में सॉल्यूट और सॉल्वेंट पार्टिकल्स आपस में एक दूसरे से करीब आते हैं. और करीब आने के बाद कुछ इस तरह की फॉर्मेशन आती है. फॉर एग्जांपल मैं आपको एक सिंपल सा आइडिया दे देती हूँ. जैसे सोडियम है और क्लोराइड पे नेगेटिव है, और अगर यहाँ पर आप देख लें कि सॉल्वेंट पे पॉजिटिव है तो पॉजिटिव विल नॉट बी अट्रैक्टेड टूवर्ड द पॉजिटिव दैट इज़ सोडियम. तो हाइड्रोजन आइन्स कहाँ जमा होना शुरू हो जाएंगे? क्लोराइड के गिर्द जमा होना शुरू हो जाएंगे. यानी वाटर के हाइड्रोजन आइन क्लोराइड के गिर्द एक सर्कल में आके जमा होना शुरू हो जाएंगे. इसी तरीके से अगर सॉल्वेंट में जो सेकेंड पार्टिकल आपका आ रहा है, फॉर एग्जाम्पल अगर वो ऑक्साइड है या हाइड्रोक्साइड है, तो ऑक्साइड जो है या हाइड्रोक्साइड जो है वो या ओ जो आपका नॉर्मली पार्टिकल है वो किसकी तरफ होगा? वो सोडियम की तरफ होगा. क्यों? क्योंकि सोडियम पर पॉजिटिव है और ऑक्साइड पे या हाइड्रोक्साइड पे नेगेटिव चार्ज है. तो हमेशा ऑपोजिटली चार्ज पार्टिकल ही एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं. तो इस तरीके से सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट पार्टिकल जब आपस में एक दूसरे से इस तरह करीब आ जाएंगे तो वो मिक्सअप होने के बाद इस तरह की इंटरेक्शन बनाएंगे जिसके बाद आप इसको कहेंगे सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन. अनदर हैडिंग अंडर द मेन हैडिंग ऑफ सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन इज एक्सप्लेनेशन यानी वजाहत. फॉर दिस पर्पज यू हैव टू नोट डाउन सम ऑफ द पॉइंट्स विच आर इंपॉर्टेंट हेयर. लाइक सॉल्यूशन फॉर्मेशन डिपेंड्स अपॉन द रिलेटिव स्ट्रेंथ ऑफ अट्रैक्टिव फोर्सेस प्रेजेंट बिटवीन द सॉल्यूट सॉल्यूट सॉल्वेंट सॉल्वेंट एंड सॉल्यूट सॉल्वेंट. सो दिस शोज दैट देयर आर थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ अट्रैक्टिव फोर्सेस व्हिच आर प्रेजेंट बिटवीन दीज कॉम्बिनेशंस. एंड एज यू नो दैट सॉल्यूशन इज फॉर्म्ड बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट. सो फॉर दिस पर्पज यू मस्ट नो दैट रिलेटिव स्ट्रेंथ का क्या मतलब है कि कुछ अट्रैक्टिव फोर्सेस होती हैं जिनकी ताकत की बुनियाद पर सॉल्यूशन की फॉर्मेशन जो है वो होती है या सॉल्यूशन फॉर्मेशन उस पर डिपेंड करता है. अब ये फोर्सेस क्या हैं? फॉर एग्जांपल अगर सॉल्यूट की हम बात करें तो सॉल्यूट में हमारे पास एग्जांपल आती है सोडियम क्लोराइड की. अब सोडियम क्लोराइड में हमने क्या देखा कि सॉल्यूट इनके अंदर जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं वो क्या हैं? वो इंटर आयनिक फोर्सेस होती हैं इनमें, जो कि हम जिन्हें हम आयनिक बॉन्ड्स के नाम से जानते हैं, आयनिक बॉन्ड के नाम से. अब ये आयनिक बॉन्ड क्या है, किस तरह की फोर्सेस जो हैं वो आपस में दो आयन्स जो है वो आपस में एक दूसरे के दरमियान रखते हैं, इनको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस के नाम से भी जानते हैं. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस, जिसका मतलब है कि जो रिलेटिव स्ट्रेंथ ऑफ अट्रैक्टिव फोर्सेस है वो सॉल्यूट के दरमियान कौन सी है, वो अट्रैक्टिव फोर्स सॉल्यूट के दरमियान आयनिक बॉन्ड की शक्ल में, यानी ये दोनों आयनिक बॉन्ड की मदद से आपस में एक दूसरे से बाइंड हैं, और जो फोर्स इनको आपस में बाइंड किए हुए हैं वो दर हकीकत कौन सी फोर्सेज हैं? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज. इन द सिमिलर मैनर सॉल्वेंट
जैसे वाटर की अगर हम मिसाल लें यहाँ पर H2O, तो वाटर क्या है, वाटर के दरमियान कौन सी फोर्सेस होती हैं, वाटर के दरमियान जो है वो कोवेलेंट फोर्सेस भी होती हैं, हम इसको कोवेलेंट फोर्सेस भी नाम दे सकते हैं, और साथ साथ वाटर के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, तो अट्रैक्टिव फोर्सेस में हमारे पास ये नाम आ जाते हैं। और फिर जब हम सॉल्यूट सॉल्वेंट अट्रैक्टिव फोर्सेस की बात करते हैं, तो इसमें फिर हमारे पास जो है वो इन दोनों, यानी आपके सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों की इंटरेक्शन के नतीजे में जो फोर्सेस बनती हैं वो आ जाती हैं, तो ये थर्ड कंडीशन हमारी ये हो जाएगी। नाउ अनदर पॉइंट इज़ रिलेटेड टू जनरली सॉल्यूट्स आर सॉलिड्स एंड आयनिक सॉलिड्स आर अरेंज इन सच अ मैनर दैट दे फॉर्म अ रेगुलर पैटर्न एंड दे हैव द मैक्सिमम इंटर आयनिक फोर्सेस बिटवीन दैम। फॉर एग्जाम्पल, वन ऑफ द मोस्ट कॉमन सॉल्यूट इज सोडियम क्लोराइड NaCl, एंड दीज सॉल्यूट्स आर ऑल्सो अवेलेबल इन सॉलिड्स। सो जनरली मोस्टली यू कैन से द सॉलिड्स आर अवेलेबल इन द फॉर्म ऑफ सॉलिड्स, एंड वेन दीज आयनिक सॉलिड्स आर अरेंज, दे अरेंज इन अ रेगुलर पैटर्न इन द सिमिलर मैनर। सोडियम क्लोराइड ऑल्सो हैज़ अ डेफिनेट ज्योमेट्रिकल शेप, द क्रिस्टल ऑफ सोडियम क्लोराइड पार्टिकल हैज अ ज्योमेट्रिकल और अ रेगुलर पैटर्न इन विच दे आर अरेंज। सो इन दिस रेगुलर पैटर्न दे हैव द मैक्सिमम इंटर आयनिक फोर्सेज बिटवीन दैम, सो देयर आयन्स हैव मैक्सिमम फोर्सेज इन बिटवीन दैम विच इंडिकेट द इलेक्ट्रो स्टैटिक फोर्सेज विच आर प्रेजेंट इन दैम इज़ एट इट्स मैक्सिमम, यानी बहुत ज़्यादा इनके दरमियान जो इंटर आयनिक फोर्सेज होती हैं वो मजबूत होती हैं, जो कि इन पार्टिकल्स को आपस में बाइंड करके या जोड़ कर रखती हैं। इन अनदर पॉइंट वी विल ऑब्जर्व दैट इन विच फॉर्म सोल्यूशन इज़ फॉर्म एंड इन विच केस सोल्यूशन इज़ नॉट फॉर्म। सो नेक्स्ट पॉइंट, इफ़ द न्यू फोर्सेज बिटवीन सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट पार्टिकल्स overcome the solute attractive forces, then solute dissolves and makes a solution. According to this point, ये इन्होंने क्या बताया कि जैसे starting point में मैंने आपको बताया था कि तीन तरह की attractive forces होती हैं, जिनमें solute solvent और solute solvent forces जो हैं या attractive forces जो होती हैं वो important होती हैं, क्योंकि इन्हीं की strength पर depend करते हुए solution form होता है। अब सॉल्यूशन फॉर्मेशन की पॉसिबिलिटी किन फोर्सेस के स्ट्रॉन्ग होने की वजह से मुमकिन होती है, तो सॉल्यूट सॉल्वेंट फोर्सेस जिनकी हम अब बात कर रहे हैं, कि अगर नई फोर्सेस जो कि क्या हैं, सॉल्यूट और सॉल्वेंट पार्टिकल्स के दरमियान जो फोर्सेस हैं, यानी सॉल्यूट सॉल्वेंट पार्टिकल्स के दरमियान पाई जाने वाली अट्रैक्टिव फोर्सेस इतनी स्ट्रॉन्ग हो जाएं कि वो ओवरकम कर दें, ओवरकम का मतलब है काबू पा लें या उन फोर्सेस को कम कर दें जो सॉल्यूट अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं, यानी सॉल्यूट सॉल्यूट के दरमियान मौजूद हैं, जिनको हम अभी कह रहे थे कि इंटर आयनिक फोर्सेस। तो अगर ये इंटर आयनिक फोर्सेस जो बहुत ज़्यादा मैक्सिमम थी सोडियम क्लोराइड के केस में, अब इनकी फोर्सेस को हमने थोड़ा सा लेस कर दिया है, सॉल्यूट सॉल्यूट अट्रैक्टिव फोर्सेस अब थोड़ी सी कमज़ोर हो गई हैं, और इसके मुकाबले में जो सॉल्यूट सॉल्वेंट फोर्सेस हैं वो स्ट्रॉन्ग कर दी जाएँ, तो क्या होगा कि सॉल्यूट यानी सोडियम क्लोराइड आपका किस में डिज़ोल्व हो जाएगा, ये आपका वाटर यानी आपके सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो जाएगा, और फिर क्या बनाएगा, सॉल्यूशन बना देगा। और ये कब होगा, ये कंडीशन कब होगी, व्हेन अ सॉल्यूशन इज़ फॉर्म, तो ये हमारा एक क्वेश्चन बन जाता है कि व्हेन विल सॉल्यूशन फॉर्म, और व्हाट हैपेंस व्हेन द सॉल्यूट सॉल्यूट अट्रैक्टिव फोर्सेस बिकम वीक और सॉल्यूट सॉल्वेंट अट्रैक्टिव फोर्सेस बिकम्स स्ट्रॉन्ग। तो आप इस तरह से क्वेश्चन भी बना सकते हैं कि अगर हमारी जो न्यू फोर्सेस हैं यानी सॉल्यूट सॉल्वेंट अट्रैक्टिव फोर्सेस जो सॉल्यूट और सॉल्वेंट पार्टिकल के दरमियान मौजूद हैं, अगर सॉल्यूट सॉल्यूट अट्रैक्टिव फोर्सेस पर ओवरकम यानी काबू पा लें, उनको कम कर दें, तो सॉल्यूट जो है वो आपके सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो जाएगा और इस तरीके से सॉल्यूशन फॉर्म हो जाएगा। In another way, you can also say that if attractive forces between the solute-solute particles are strong enough, then solute-solvent forces, then solute remains insoluble and the solution is not formed. इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके solute-solute particles के दरमियान की जो attractive forces हैं, जिन्हें हम inter-ionic forces कह रहे थे,
वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं कि सॉल्यूट सॉल्वेंट फोर्सेस को ओवरकम कर रही हैं। पहले क्या कर रही थी कि जो सॉल्यूट सॉल्वेंट फोर्सेस थी वो सॉल्यूट सॉल्यूट अट्रैक्टिव फोर्सेस को कम कर रही थी। अब इसका ऑपोजिट क्लेम है, इसमें बिल्कुल आपने रिवर्स में जाना है। क्या कहना है कि सॉल्यूट सॉल्यूट पार्टिकल्स के दरमियान जो फोर्सेस हैं वो सॉल्यूट सॉल्वेंट फोर्सेस को ओवरकम कर दें, या इतनी मजबूत हों कि सॉल्यूट सॉल्वेंट फोर्सेस को मज़ीद आगे ना बढ़ने दें, उन्हें स्ट्रॉन्ग ना होने दें। तो इस सूरत हाल में सॉल्यूट आपके सॉल्वेंट में हल नहीं होगा, इट रिमेंस इनसॉल्युबल, और इस केस में सॉल्यूशन भी नहीं बनेगा। सॉल्यूशन इज़ नॉट फॉर्म का मतलब सॉल्यूशन भी इस केस में नहीं बनेगा। तो ये दो पॉइंट्स रिलेट कर रहे हैं कि इन तमाम फोर्सेस की आपके सॉल्यूशन फॉर्मेशन में क्या अहमियत है। नेक्स्ट पॉइंट इज़ रिलेटेड अगेन विद द फॉर्मेशन ऑफ सॉल्यूशन इज़ द सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स फर्स्ट पुल अपार्ट द सॉल्यूट आयंस एंड देन सराउंड देम, इन दिस वे सॉल्यूट डिसॉल्व्स एंड सॉल्यूशन फॉर्म्स। सॉल्वेंट मॉलिक्यूल सबसे पहले सॉल्यूट आयंस को एक दूसरे से अलग कर देते हैं, एक दूसरे से दूर ले जाते हैं और फिर उनके गिर्द खुद जमा होना शुरू हो जाते हैं। इस तरीके से सॉल्यूट जो है वो सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो जाता है, हल हो जाता है और सॉल्यूशन बन जाता है। यहाँ पर हम एक एग्जांपल की मदद से अब आपको एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरीके से वो तमाम इवेंट्स जो कि हमने स्टार्टिंग में आपको बताए थे इस एग्जांपल की मदद से समझे जा सकेंगे। सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन कैन बी बेस्ट अंडरस्टूड बाय दिस एग्जांपल इन विच वी आर गोइंग टू डिसॉल्व सोडियम क्लोराइड इन वाटर। सो डिसॉल्विंग प्रोसेस ऑफ सोडियम क्लोराइड इन वाटर इज गिवन इन द फॉर्म ऑफ दिस फिगर in which you can observe here first the positive and the negative ions, in which the positive ions indicate sodium ions while the negative ions are representing chloride ions. So there is a crystal of ionic compound NaCl in this way in front of you. ये आपके सामने क्या है, ये sodium chloride का एक crystal लेटर्स है जो कि आपस में इंटर आयनिक फोर्सेस यानी सॉल्यूट सॉल्यूट फोर्सेस की मदद से आपस में बहुत मजबूती के साथ जुड़ा हुआ है। नाउ व्हेन NaCl इज डिसॉल्व इन वाटर, हियर यू कैन ऑब्जर्व द स्ट्रक्चर ऑफ वाटर। वाटर कंसिस्ट ऑफ टू हाइड्रोजन एटम्स एंड वन ऑक्सीजन एटम विच आर एक्चुअली इंडिकेटिंग हियर विद द हेल्प ऑफ दिस पार्शली पॉजिटिव एंड पार्शली नेगेटिव साइन which indicate the polarity or polar nature of water. So partial positive and partial negative means कि ये एक polar solvent है जिसके अंदर आपने sodium chloride को dissolve करना है। So when sodium chloride is dissolved or added in water, it dissolves readily because the attractive forces or interactions between the ions of sodium chloride and the polar molecules of water are strong enough to overcome the attractive forces between सोडियम क्लोराइड दैट इज़ सोडियम आइन्स एंड क्लोराइड आइन। तो इन दोनों सोडियम और क्लोराइड आइन के दरमियान की जो इंटर आइनिक फोर्सेज हैं वो हालांकि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन वाटर में डिसॉल्व होने की वजह से, बहुत तेज़ी से डिसॉल्व होने की वजह इसमें यही होती है कि वाटर की अट्रैक्टिव फोर्सेज सोडियम और क्लोराइड के दरमियान की जो अट्रैक्टिव फोर्सेज होती हैं उनको ओवरकम कर देती हैं। ओवरकम से मुराद इनको कम कर देती हैं, जिसकी वजह से ये सॉल्यूट जो है वो वाटर में डिसॉल्व हो जाता है। सो फाइनली व्हाट हैपेंस व्हेन दीज फोर्सेस बिकम वीकर एंड द वाटर और द फोर्सेस विच आर प्रेजेंट बिटवीन द सॉल्यूट सॉल्वेंट फोर्सेस विच आर बेसिकली कॉल्ड दे बिकम स्ट्रॉन्गर। इन दिस प्रोसेस द पॉजिटिव एंड ऑफ द वाटर डायपोल इज़ ओरिएंटेड टुवर्ड द क्लोराइड एंड एंड द नेगेटिव एंड ऑफ द वाटर डायपोल इज़ ओरिएंटेड टुवर्ड द सोडियम आइंस। व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ दिस पॉइंट कि इस प्रोसेस में क्या होता है कि अब जैसे कि आपको नज़र आ रहा है पार्शली पॉजिटिव एंड आपका जो वाटर के अंदर मौजूद है दैट इज़ एक्चुअली हाइड्रोजन एंड द पार्शल नेगेटिव एंड इज़ कॉल्ड ऑक्सीजन। यानी ऑक्सीजन पे यूँ समझ लें कि पॉजिटिव चार्ज है और ऑक्सीजन पे हाइड्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज है और ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है। तो इन दिस प्रोसेस हम क्या देख रहे हैं कि जो वाटर का आपका पॉजिटिव एंड है वो किसकी तरफ ओरिएंटेड है, किसकी तरफ मुड़ जाएगा, वो इसके ऑपोजिट यानी जो आपके सामने जो दो आइंस मौजूद हैं उनके
ऑपोजिटली जो है वो चार्जेस के सामने इनको ओरिएंट किया जाएगा। जैसे वाटर का हाइड्रोजन आयन है पार्शियल पॉजिटिव वाला, वो किसकी तरफ ओरिएंट हो रहा है, वो क्लोराइड यानी नेगेटिव की तरफ, और इसका ऑक्साइड ओ नेगेटिव जो है वो पॉजिटिव की तरफ, जैसे कि नज़र आ रहा है आपको कि ऑक्सीजन का ओ नेगेटिव पॉजिटिव यानी सोडियम आयन पॉजिटिव की तरफ इसने डायरेक्ट किया हुआ है, यानी इसकी डायरेक्शन जो है वो पॉजिटिव की तरफ है। सो दीज आयन डायपोल अट्रैक्शन विच आर प्रेजेंट बिटवीन द सोडियम आयन्स एंड द वाटर मॉलिक्यूल एज वेल एज द क्लोराइड आयन एंड द वाटर मॉलिक्यूल्स आर सो स्ट्रॉन्ग दैट दे पुल दीज आयन्स from their position in this crystal of the sodium chloride and this sodium chloride dissolve which is represented in the form of this figure in front of you. So how this separation occurs? ये separation आपको कैसे नज़र आ रही है कि जैसे ही water ने अपना negative and positive sodium की तरफ और water ने अपना hydrogen and यानी positive and negative chloride की तरफ किया तो फौरी तौर पर एक मजबूत एट्रैक्टिव फोर्स यानी आयन डाइपोल फोर्सेस की शक्ल में आपने क्या देखा कि बाकायदा आपके सामने नज़र आ रहा है कि जो पॉजिटिव एंड है यानी जो आपके सामने इस वक्त सोडियम एंड है, ये पॉजिटिव एंड क्या है, ये आयनिक कंपाउंड का यानी सोडियम एंड है जिसे आप सोडियम हैविंग नेगेटिव चार्ज इंडिकेट कर रहे हैं, और ये क्लोराइड आपके पास जो है वो नेगेटिव एंड से यहाँ पर मेंशन हुआ हुआ है तो ये क्लोराइड एंड हो गया। अब ये दोनों आपने देखा कि सोडियम क्लोराइड एक दूसरे से सेपरेट हो गए तो फर्स्ट पुल अपार्ट द सॉल्यूट आयन, तो सॉल्यूट आयन एक दूसरे से अलग कर दिए किसने, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल यानी वाटर ने, एंड देन सराउंड देम, और इस तरीके से उसने क्या किया, वाटर ने वाटर का जो ऑक्सीजन एंड है जो हैविंग नेगेटिव पार्शियल नेगेटिव एंड है वो किसकी तरफ चला गया है, पार्शियल नेगेटिव एंड जो है वो ऑक्सीजन का सोडियम की तरफ है क्योंकि दोनों अपोजिटली चार्ज आएंगे। इसी तरीके से यहाँ पर अगर आप गौर से देखें तो हाइड्रोजन जो वाटर का पार्शियल पॉजिटिव एंड है, पार्शियल पॉजिटिव एंड वो किस तरफ डायरेक्टेड हुआ हुआ है, किस तरफ उसने अपनी डायरेक्शन की हुई है, क्लोराइड की तरफ। तो यहाँ पर आपको वाटर के स्ट्रक्चर से पता चल रहा है कि वाटर के स्ट्रक्चर को हमने इस तरह से मैंशन किया हुआ है कि इसमें दो हाइड्रोजन एटम्स हैं जिन पर पार्शियली पॉजिटिव हमने चार्ज मैंशन कर दी है, और ऑक्सीजन यहाँ पर एक एटम मौजूद है जिस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज मौजूद है। तो दोनों की डायरेक्शन आपको अलग अलग नज़र आ रही है जिसमें आपको क्लियरली पता चल रहा है कि यहाँ पर जो ऑक्सीजन एंड है वो सोडियम की तरफ यानी नेगेटिव एंड पॉजिटिव की तरफ, और जो हाइड्रोजन एंड्स हैं वो उससे दूसरी तरफ आ गए, जबकि नेगेटिव एंड यानी क्लोराइड की तरफ वाटर का कौन सा हिस्सा आया हुआ है, पॉजिटिव एंड, यानी दो ये जो छोटे छोटे एटॉमिक स्ट्रक्चर्स आपको नज़र आ रहे हैं हाइड्रोजन के, या जो पार्शियल पॉजिटिव हमने जिसको रिप्रेजेंट किया वो क्लोराइड की तरफ उन्होंने ओरिएंटेड हुए हैं या डायरेक्टेड हुए हैं। तो ये आपके सामने एक फिगर है जिसके ज़रिए आपको पता चल गया होगा कि हाउ सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शंस कैन बी पॉसिबल व्हेन यू विल डिसॉल्व सोडियम क्लोराइड इन वाटर।